So, good afternoon, one and all. Today we have gathered here for a virtual workshop. This is a one-time experiment we are doing for the first time, and we are trying to see if we could do things parallel. I know it will be difficult because I am on my laptop, but you guys may be, most probably, almost everybody may be using mobile, so it will be difficult to work parallelly on the documents which I have sent. But we will try to figure it out. So this virtual workshop is this virtual workshop is based on, or we have planned it for conducting a personal SWOT analysis for professional and personal growth. So SWOT analysis is a technique which is used by companies, but it can be used by individuals as well. This workshop is organized by this website, careerhelp.co.in. And today, for the first time, I'm revealing it to everybody that I own this website. So who am I? I am the resource person, Dr. Nazneen Akhtar. Most of the audience present here may not be knowing me. So let me introduce myself. I'm Dr. Nazneen Akhtar. And I am working in Maulana Azad College as assistant professor, and I have 20 years of teaching career to my credit. There are several things which I have achieved by the grace of the Almighty in this 20 years. We will just have a very, very small intro to myself, because if you have to study or if you have to learn something from a person, it is very important that you build a trust on that person. Whether this person is capable of providing you the resources, is providing you the expertise or the knowledge. In this 20 years duration, I have almost 50 publications, research publications in reputed indexes, in reputed research databases. Most of them, they are Scopus indexes. Most of them, they are Scopus indexing. Let me add members. There are a lot of members in the. Let me add them. Okay. Okay, welcome the new members. We have started since the time was running out. So we have started. I'm just giving a little introduction about myself, that who am I? I am the owner of that site from which you have come here, and some of them are my students, and some are unknown people, so they should know who am I and what exactly we are trying to achieve. So I was just giving an introduction about myself, that there are more than 50 papers, research papers, which I have published in international journals and conferences. I have 5 books published, and I have a patent in my name. If I can share that patent with you, let me just share it. You can see the image. This is a recently I got this patent awarded, and I hope one of my colleague who is with me in this patent, Dr. Shazia, is present in the meeting. So recently we got this award. Then one more thing which I want to show you all is, this is one. Let me just open my Chrome and share my Chrome email with you, my Google Chrome, so that I can share the details with you all. Can you see my Google Chrome now? So this is my Google Chrome, in which I am showing you.
दिस इज़ अ यूके बेस्ड कंपनी. दिस कंपनी हैज़ यूज्ड माय रिसर्च ऑन हार्ट रेट वेरिएबिलिटी टू डेवलप अ बायोमेट्रिक सिक्योरिटी एप्लीकेशन. सो आई एम ऑन द एडवाइजरी बोर्ड. आई एम ऑन द एडवाइजरी बोर्ड ऑफ दिस कंपनी. इन एडिशन टू दिस रिसेंटली US based organization AMP, this website, the indianmentors.com, they have appointed me as one of their mentors for research and development. So I am also an active part of this organization, and here I belong to the first batch of mentors of this website, of this organization. So here we do voluntary monitoring, mentoring, and it is free of cost. Let me see the audience, because 70% of the audience, they had requested for Hindi plus English, and only 30% audience, they wanted it to be only English. So with due respect to the 30%, I was speaking in English so far now. But let me add the members who are in the lobby. Let me just add the participants. Okay. So this is really, this should be automatic. I should have kept it automatic. Anyways, so with due respect to the 30%, I was speaking in English so far. But iske aage hum Hindi, English, both will make use of both, because 70% of the people responded that they wanted it a mix experience. They wanted it, the workshop to be mixed, so that they can take the maximum benefit out of it. Okay, fine, we will do that. So hum ye samajhne ki koshish kar rahe the ki the person I am, who is the owner of this website. If you can see my Google Chrome, I am opening this website. And through this website, maximum audience for today has come. Some part of the audience belongs to my students. Some are my friends. But a large group of audience comes from this website. And this website is owned by me. I've created this website. And there is a sole purpose to this. So let us understand what is the reason behind it. We will finish it. In just 5 minutes, we will finish things and we'll come back to our workshop, because that's the thing which we want to do is SWOT analysis about for our personal self. We will try to see that and we will try to accomplish as much as possible. So everybody here has seen this website. So I need not talk about this website, but I want to talk about the purpose why this website we have created. So the mission, what is the mission behind it? The mission behind this creation of this website was, I wanted to do three things. See, I've already have a successful career. I have the highest academic degree, that is PhD for myself. But somewhere I'm not satisfied with the type of teaching we do in the college, the knowledge we provide in college. Sometimes it is outdated. Sometimes it is not catering to the market needs. And somewhere inside me, andar mere ek khwahish hai, yeah, I return back to the society. My community ko, society ko, de do wo knowledge jo mere paas hai, de kar chale jaun. So, with the mission to empower individuals, चाहे वो स्टूडेंट हो, कोई प्रोफेशनल हो, एनी इंडिविजुअल आउट देयर, उसे ये एम्पावरमेंट देना है कि वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाए. फाइनेंस हमारे लाइफ के 70% प्रॉब्लम्स है. मनी हमारे लाइफ में, हमारी फैमिलीज में भी जो प्रॉब्लम्स होते हैं, उसमें 70% ऑफ इश्यूज़, झगड़े जो भी होते हैं, बिकॉज ऑफ फाइनेंस होते हैं. आप एग्री करते हो? यस और नो? आई नीड अ क्विक आंसर. I want an interactive audience. आप यहाँ सीखने के लिए आए हो? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Okay. You agree that financial problem इंसान को led back करता है, रोकता भी है, और problems की वजह भी बनता है. हमको financially independent बनना है. तो
So I want to empower individuals. I want to teach individuals that how can they become financially independent. Just a minute, I need to add people. Okay. So the first aim, I told you that I wanted to make them financially independent. And secondly, it was everybody should have an empowerment, a right to accelerate their personal and professional growth. वो जिस तरफ जहाँ ग्रो करना चाहते हैं प्रोफेशनली और पर्सनली. हमें बचपन से ये बताया जाता है इंजीनियरिंग डॉक्टरिंग इंजीनियरिंग डॉक्टरिंग. यू विल फाइंड दैट इवन इंजीनियर्स आर स्ट्रगलिंग नाउ डेज टू गेट जॉब. सो नो वट आई एम गुड एट एवरीबडी कांट बी गुड एट इंजीनियरिंग. जो मुझे आए मैं उसमें कैसे ग्रो करूँ. हाउ वी कैन ग्रो पर्सनली. हमारी जो लैक्यूनाज है, हम कम्युनिकेशन स्किल में लैक कर रहे हैं या फिर हम प्रेजेंटेशन स्किल में लैक कर रहे हैं, हम उन लैक्यूनाज को कैसे ग्रो करें, इनको इम्प्रूव करें. सो टू एम्पावर दैट दे डू इट ऑन देयर ओन. हमें किसी एक्सटर्नल टीचर की ज़रूरत ना पड़े ये करने के लिए, वो हम खुद से करें. टू एम्पावर द इंडिविजुअल्स टू डू सो एंड देन अल्टीमेटली जब ये दो चीज़ों का एम्पावरमेंट उनके पास आ जाएगा तो दे विल बिल्ड अ लाइफ ऑफ देयर ओन ड्रीम्स. जो एक लाइफ इंसान देखता है कि वो एक सक्सेसफुल करियर जी रहा है या फिर उसके पास एक उसकी उसकी मर्जी की कार है. कैन एवरीबडी म्यूट देमसेल्व्स. लेट मी म्यूट द पार्टिसिपेंट्स. ओके प्लीज म्यूट योरसेल्व्स. एवरीबडी प्लीज म्यूट योरसेल्व. ओके सो दिस वाज द मिशन. विद दिस मिशन आई स्टार्टेड द वेबसाइट. बट व्हाई, क्यों मुझे क्यों ज़रूरत पड़ी ये चीज़ करने की. सो द करंट स्कूल कॉलेज एजुकेशन या वॉट एवर डिग्री आपके पास इस वक्त जो भी डिग्री आती है वो आपको आपका ड्रीम जॉब नहीं दे रही है. जो इस वक्त करंट मार्केट्स की सिचुएशन है वो आपको डिग्री के बेसिस पे नहीं, स्किल्स के बेसिस पे जॉब देती है. और हमारे पास स्किल्स नहीं है. हम एक डिग्री, एक कागज़ का टुकड़ा लेकर मार्केट में खड़े रहते हैं जैसे और भी लोग हैं. बीएससी करते ही आपके पास जॉब नहीं है अवेलेबल. बीएससी करते ही आप फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट नहीं हो रहे हैं. स्टिल यू आर लैकिंग इन टू समथिंग. तो ये एक बहुत बड़ी वजह थी व्हेन आई फाइंड माई स्टूडेंट्स स्ट्रगलिंग. एग्री करते हो आप? डू यू एग्री दैट वॉट एवर डिग्री यू हैव. दूसरा एक सबसे बड़ा गैप, देर इज़ अ ह्यूज गैप बिटवीन एकेडमी एंड इंडस्ट्री. जो सिलेबसेस हम पढ़ाते हैं, जो सिलेबसेस हम पढ़ाया जाता है कॉलेजेस में, दे आर नॉट कंपैटिबल विद द मार्केट ट्रेंड्स एंड नीड. जब आप उस सिलेबस को पढ़कर मार्केट में खड़े रहते हैं तो आपकी नीड डिमांड नहीं होती है. नोबडी गिव्स यू इंटरव्यू कॉल. तो ये जो एक बहुत बड़ा गैप है जिसकी वजह से बच्चे फ्रस्ट्रेट रहते हैं. हम हमारे ज़िंदगी का इतना बड़ा साल, इतना बड़ा हम उसको अपनी करियर को हम हमारे एजुकेशन को 20 से 25 या कभी से कभी कभी 30 से 35 साल दे देते हैं एंड देन स्टिल वी लैंड अप फ्रस्ट्रेटेड. अगेन एक और चीज़ जो हमें कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी कहीं नहीं पढ़ाई जाती है, हाउ टू मैनेज फाइनेंसेस, हाउ टू मैनेज रिलेशनशिप्स, हाउ टू मैनेज पीपल एंड अल्टीमेटली हाउ टू मैनेज अस. हमें स्कूल में ABCD सिखाया जाएगा, पोएम्स सिखाई जाएगी, लेकिन हमें हाउ टू बी हैप्पी नहीं सिखाया जाता. वी डोंट नो हाउ टू बी हैप्पी एंड देन वॉट वी डू टू बिकम हैप्पी, वी बिकम कंज्यूमर्स. हमें सामान खरीदने, महंगे मोबाइल खरीदने में हमें लगता है महंगी कार खरीदने से हम अच्छा फील करेंगे कि भाई उसके पास तो नहीं है, एटलीस्ट मेरे पास महंगी कार है, सो नाउ आई एम हैप्पी. दैट्स नॉट हैप्पीनेस. हमें हैप्पी बनना कोई नहीं सिखाता. हमारे ये जो एजुकेशन सिस्टम है इसका सबसे बड़ा फेलियर है कि ये आपको सिर्फ एक वर्कफोर्स की तरह ट्रीट करता है, इंसानों की तरह नहीं. ये हमें खुद करना पड़ेगा. सो व्हाट हैपेंस कि इस एजुकेशन सिस्टम को आप 20 से 25 साल या कहीं भी बार जब PhD करते हो तो 30 से 35 साल दे देते हो. यू एंड अप बीइंग हैप्पी एंड अनसेटिस्फाइड एंड अल्टीमेटली फ्रस्ट्रेटेड. यही वजह है जो इतना इंटरेस्ट है सोसाइटी में एंड देन यू रन अवे टूवर्ड्स सोशल मीडिया फॉर क्विक हैप्पीनेस, छोटी थोड़ी सी खुशी
एक एक मीम देख लो, एक मीम पढ़ लो, एक वीडियो देख लो, एक टिकटॉक का वीडियो देख लो, थोड़ा हैप्पी फील कर लो, सो जाओ। और फिर ये थोड़ा थोड़ा करते करते हम कितने घंटे सोशल मीडिया पर वेस्ट कर देते हैं, विच इज़ नॉट बेनिफिटिंग यू इन एनी वे। सो ये चीज़ जो मैं सोसाइटी में देख रही थी, मेरे स्टूडेंट्स में देख रही हूँ पिछले कई सालों से, और आई कांट टेल यूनिवर्सिटी टू चेंज द सिलेबस, आई कांट टेल द कंट्री टू चेंज द एजुकेशन पॉलिसी। दे ओके, दे हैव चेंज द पॉलिसी, बट वो कब इम्प्लीमेंट होगी और इम्प्लीमेंट हुए तक के करेक्ट होगी पता नहीं। सो आई टुक दिस चैलेंज, मैंने कहा नहीं, इसे मैं ही लेती हूँ कि टिल आई एम अलाइव मैं अपना नॉलेज ट्रांसमिट करूँ, और मैं कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स खड़े करूँ जो कि इन अपने खुद के सक्सेस को अपने हाथ में ले, अपने खुद के सक्सेस की जिम्मेदारी अपने हाथ में ले। तो ये था मेरा विजन जिसके लिए मैंने उस वेबसाइट को क्रिएट किया। देन हमारे इस विजन का फोकस क्या है? तो इंसान की ज़िंदगी को जो चीज़ उभारती है या जो चीज़ें इंसान के लिए ज़रूरी है, सबसे पहले उसको एक करियर लगता है, टू बी फाइनेंशियली स्टेबल, उसकी इकोनॉमिक कंडीशन, उसकी नीड्स पूरे हो, कभी डिज़ायर्स पूरे हो, तो उसकी सबसे बड़ा फोकस ग्रोथ, पर्सनैलिटी ग्रोथ पे होता है, उस पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, करियर ग्रोथ एंड सेल्फ हेल्प। सेल्फ हेल्प यानी हाउ यू हैव, हाउ डू यू मैनेज योर सेल्फ इमोशनली, आप अपना इमोशंस को कैसे मैनेज करते हैं, आपके अंदर की एंगजाइटी और डिप्रेशन को कैसे मैनेज करते हैं, आपके अंदर कोई कमियां हैं उसको कैसे मैनेज करते हैं, दूसरों को साथ डील करने की जो स्किल है आप उसको कैसे मैनेज। तो ये तीन एरियाज़ है जो कि इंसान को अफेक्ट करते हैं। हमने सोचा कि इन तीन एरियाज़ पर हम इंडिविजुअल्स को गाइडेंस दे, सपोर्ट दे। तो ये था हमारा मिशन और मिशन का फोकस। इस फोकस के साथ हमने हमारा उस वेबसाइट को लॉन्च किया। 1 महीना हुआ है अभी उसको लॉन्च होके, 16 सितंबर को लॉन्च किया था, अभी इट इज़ 17 अक्टूबर, सो ऑलमोस्ट अ मंथ नाउ। काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस है, बाय नाउ आई हैव अ बंच ऑफ पीपल हु ट्रस्ट मी, हु आर फॉलोइंग, आई एम अपडेटिंग देम ऑन टेलीग्राम ग्रुप। सो अब हम ये मानते हैं कि हमें सेल्फ डेवलपमेंट करनी है, जिसमें के तीनों चीज़ें इंक्लूड हो, जहाँ पर करियर की ग्रोथ भी हो, हमारी पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी हो, और एक सेल्फ हेल्प भी हो। तो जब हम सेल्फ डेवलपमेंट की, खुद के डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं, यूजुअली तो हम बात नहीं करते, पता नहीं इस तरीके की बातें होती नहीं है, हम गॉसिप ज़्यादा करते हैं, हम मीम्स डिस्कस करते हैं, मीम्स बहुत फास्ट शेयर होते हैं। आज करते हैं, लेट अस डू, कि हम सेल्फ डेवलपमेंट की बात करते हैं। तो एक ब्रॉड टॉपिक है ये, कि सेल्फ डेवलपमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो इट कुड बी एनीथिंग, वो चीज़ें आपकी ज़िंदगी की जो आपके अंदर है। लेट मी ऐड द पार्टिसिपेंट्स। ओके, दिस इज़ लिटिल डिस्टर्बिंग, एनी वेज। सो वेन वी टॉक ऑफ सेल्फ डेवलपमेंट, हम उन चीज़ों की बात करते हैं जिनसे हम खुश नहीं हैं अपने अंदर, विद इन आर सेल्व्स, या अपनी ज़िंदगी में, और हम बदलना चाहते, वी वॉन्ट टू चेंज समथिंग, वी वॉन्ट टू चेंज, इम्प्रूव और इनोवेट। हम अपनी ज़िंदगी में कोई चीज़ बदलना चाहते हैं, या उसे इम्प्रूव करना चाहते हैं, या नया कुछ करना चाहते हैं अपने लाइफ में। सो वट वी डू, हम यूजली क्या करते हैं? आई विल चेंज, आई विल स्टार्ट अ बिजनेस, आई विल लूज फैट, आई विल लूज माई वेट। ये बहुत लूज सेंटेंसेस है जो कि हम बोलते हैं। हर इंसान की इच्छा है कि वो थोड़ा सा फैट लूज करे, दुबले की इच्छा होती है कि वो थोड़ा सा गेन करे, मोटे की इच्छा होती है कि वो थोड़ा लूज करे, बट वी फेल टू टेक एक्शन, वी डोंट डू एनी थिंग अबाउट इट, वी जस्ट कीप सेइंग इट। और ये होते हैं हमारे न्यू ईयर रेजोल्यूशंस, कि हम इस साल ये करेंगे, एंड 1 जैन, 2 जैन, 3 जैन, एंड इट्स ऑल गॉन, वी नेवर फुलफिल आर न्यू ईयर रेजोल्यूशंस। क्यों? क्योंकि ये बहुत लूज सेंटेंसेस थे। इसका करना क्या है, ये हम शायद लास्ट स्लाइड में देखेंगे। सो इसका करना क्या है, हम अल्टीमेटली लास्ट स्लाइड में देखेंगे। मसला क्या होता है, वाई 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 वी डोंट कम्प्लीट आर रेजोल्यूशंस, और वाई वी डोंट फुलफिल दोज ड्रीम्स विच वी हैव। सालों से हम ड्रीम्स देखते हैं,
अपने लाइफ को लेकर, ऐसा या वैसा, बट वी नेवर फुलफिल देम. व्हाई? बिकॉज मोटिवेशन जो हमको मिलता है वो कभी कभी बाहर से, कभी नहीं, ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द टाइम द मोटिवेशन इज़ फ्रॉम एक्सटर्नल. जैसे इस वक्त मैं आपसे बात कर रही हूँ तो शायद मैं आपको मोटिवेट कर रही हूँ, ये एक्सटर्नल है. सो मोटिवेशन इज़ एक्सटर्नल. या फिर कभी कभी कुछ भयानक दिल टूटता है आपका, एंड देन यू फील आप तो लाइफ बदल ही दे दी नहीं बिल्कुल, किसी ने कमेंट कर दिया हो, फैमिली रिलेटिव्स ब्रेकअप हो गया हो, सो अब तो लाइफ बदलनी है. सो एक्सटर्नल इवेंट, तो जब एक्सटर्नल इवेंट आपको मोटिवेट करता है कुछ करने के लिए, तो दैट फायर इज़ ब्रीफ, ये बहुत जल्दी बुझने वाली आग है. क्योंकि वक्त के साथ आपका वो जो हर्ड था वो भर गया, अब आपके अंदर की वो आग बुझ गई. यू लूज मोटिवेशन एंड यू नेवर फुलफिल दैट, यू नेवर फुलफिल योर डिजायर. सो दिस सेंटेंस, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहिए कि मोटिवेशन इज़ फायर फ्रॉम विद इन. जब तक वो आग अंदर से नहीं आएगी, आई वॉन्ट टू चेंज दिस, नॉट बिकॉज एनी बडी इज सेइंग, कोई कह रहा है तो मुझे चेंज करना नहीं है. आई वॉन्ट टू चेंज फॉर माई सेल्फ, मेरे लिए मुझे करनी. जब वो आग अंदर से आएगी तो दिस मोटिवेशन विल नॉट बी लॉस्ट. हम धीरे धीरे आगे देखेंगे कि उसको कैसे करना है. इस एक स्लाइड पर वो चीज़ नहीं होने वाली है, हमें आगे देखना है कि हमको करना क्या है. हमको सबसे पहली चीज़ करनी है, स्टॉप कंप्लेनिंग. नोबडी इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर यू, इट्स यू. अपने अनसक्सेसफुल लाइफ के लिए आप खुद ज़िम्मेदार हो, अपनी ग्रोथ के लिए आप खुद ज़िम्मेदार हो, अपने सक्सेस के लिए, अपने ड्रीम्स के लिए आप खुद ज़िम्मेदार हो. स्टॉप कंप्लेनिंग. डोंट कंप्लेन अबाउट पेरेंट्स, डोंट कंप्लेन अबाउट सोसाइटी. इट्स योर माइंड सेट. यू हैव टू कम आउट ऑफ दोज लिमिटिंग बिलीव्स. आपने अपने आप को रोक रखा है. हम इस चीज़ के ऊपर बहुत डिटेल में फिर किसी और वेबिनार में बात करेंगे. हम जल्द से जल्द शॉर्ट पर आना चाह रहे थे कि अगर हमको ये चीज़ करनी है कि अपनी खुद के सक्सेस की जिम्मेदारी अगर हम लेते हैं विदाउट ब्लेमिंग एनीबडी. आप जैसे ही कंप्लेन करना बंद कर देते हो ना, तो आपके 70-80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं. बिकॉज यू हैव कंप्लेन्स अराउंड, आपके आसपास जो लोग हैं, सिचुएशन है, उसकी कंप्लेन. आपको सिर्फ पेशेंस रखना है. बाहर कितना भी केओस रहे, अंदर केओस ना रहे, उसके लिए आपको पेशेंस चाहिए, मेडिटेशन चाहिए. उसके बहुत सारे स्टेप्स हैं जो हम देखेंगे वन बाय वन बाद में, इस पर्टिकुलर वर्कशॉप में नहीं, बाद में. सो सबसे पहली चीज़, कंप्लेनिंग बंद करेंगे और आप यू विल टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर योर ओन सक्सेस. जब आप अपने सक्सेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, तो देन कम्स इन टू द पिक्चर द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स सेल्फ डेवलपमेंट इज सेल्फ असेसमेंट. अगर आपको खुद को डेवलप करना है तो पहले देखो तो सही कि क्या डेवलप करने की ज़रूरत है खुद में, कहाँ कम हो, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, कहाँ पर आपको अपने फोकस को गेन करने की ज़रूरत है. वेयर यू नीड टू फोकस योर स्ट्रेंथ्स, वेयर यू नीड टू फोकस योर कंप्लीट एनर्जी. आपके कौन से एरिया ऑफ लाइफ को आप ग्रो करना चाहते हैं, पहले आप समझो तो सही. तो ये एक ऐसी टेक्निक है जो कि 1960 में प्रपोज की गई थी कंपनीज को अपने बिजनेस स्ट्रेटजीज बनाने के लिए. बट ओवर द टाइम इतनी ग्रो हो गई है ये टेक्निक कि अब इस टेक्निक को हम अपने पर्सनल, वी कैन यूज़ इट फॉर आर ओन सेल्फ्स. हम अपने पर्सनल ग्रोथ के लिए, सक्सेस के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं. ये टेक्निक क्या है, SWOT, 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 ये टेक्निक क्या है, ये मैंने आपको लिंक भी भेजा था और वीडियो भी भेजा था, बट आई एम नॉट श्योर कि आपने वो सब किया होगा. हम बहुत शॉर्ट में उसका, बहुत शॉर्ट में देखेंगे कि व्हाट इज SWOT. लेट मी शेयर विथ यू अनदर एप्लीकेशन. कैन यू सी दिस डायग्राम एवरीबडी? यस मैम, यस मैम. ओके, बिफोर आई मूव फॉरवर्ड, अब तक के आप मेरे साथ हो, फॉलो कर रहे हो? यस मैम. बात समझ में आ रही है? एग्री कर रहे हो? यस मैम. ओके ओके, सो वो शॉर्ट में देखने वाले हैं हम यहाँ डिटेल में नहीं जाने वाले, क्योंकि हमको करना है, ये एक्सरसाइज करनी है. हम आज मिले ही इसलिए हैं कि हम ये एक्सरसाइज करें. सो SWOT क्या है? एक सेल्फ असेसमेंट की टेक्निक है, और
कहाँ से इसका नाम कहाँ से आया? इट इज़ एन एक्रोनिम. एस फॉर स्ट्रेंथ, डब्ल्यू फॉर वीकनेस, ओ फॉर अपॉर्चुनिटी एंड टी फॉर थ्रेट्स. यहाँ तक ठीक है कि भाई हम एक टेक्निक है और ये टेक्निक का नाम है. टेक्निक बेसिकली चार शब्दों से बनी है, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स. इसे कंपनीज क्यों यूज़ करते थे? खुद के एनालिसिस के लिए, कॉम्पिटिटर्स के साथ खुद को कंपेयर करने के लिए, एंड देन अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज को प्लान करने के लिए, सेल्स को प्लान करने के लिए, प्रोडक्ट को प्लान करने के लिए, सर्विसेज को प्लान करने के लिए. और ये बहुत सक्सेस गया है, इसलिए ये एस्टैब्लिश टेक्निक कहलाती है. हाउ कैन वी यूज़, हम इसे कंपनी के बजाय खुद पे कैसे यूज़ कर सकते हैं, या खुद पे यूज़ करने के क्या एडवांटेजेस हैं? तो इसका एडवांटेज ये होगा कि हमको ये समझ में आएगा कि हम लाइफ में और करियर में कहाँ खड़े हैं इस वक्त, वो क्या रुकावटें हैं जो हमें हमारे लाइफ के गोल्स अचीव करने नहीं देती. सो दिस विल हेल्प यू अंडरस्टैंड योर स्ट्रेंथ्स, मिनिमाइज योर वीकनेसेस, लिवरेज ऑन योर अपॉर्चुनिटीज एंड बी सेफ फ्रॉम द थ्रेट्स. तो हमको करना क्या है बेसिकली, कि हमें अपनी खुद की एक असेसमेंट करना है कि हम लाइफ में कहाँ हैं और करियर में कहाँ हैं, और हम क्या करने से हमारे लाइफ के गोल्स को अचीव करेंगे. दिस इज हाउ वी डू इट फॉर आर सेल्व्स, वी आर नॉट डूइंग इट फॉर एनी कंपनी, इट इज़ फॉर आर सेल्व्स. तो इसे करते कैसे हैं? हम एक पेपर पे, यूजुअली इसको लाइव किया जाता है कंपनीज में, दे डू इट ऑन लाइव, जहाँ पर के इंडिविजुअल्स को एक पेपर का शीट दिया जाता है और उस शीट में चार क्वाड्रेंट्स बने होते हैं, मैट्रिक्स के चार क्वाड्रेंट्स होते हैं. या फिर मॉडर्न टेक्निक आज की ये है कि चार कॉलम्स बनाएं और उसमें आपने लिखना स्टार्ट किया, यू स्टार्ट फिलिंग द कॉलम्स. तो फिर आपको ये कॉलम्स को फिल कैसे करना है? आप ये कॉलम्स को फिल करेंगे कुछ क्वेश्चंस करके. यू हैव टू फिल दीज कॉलम्स, क्वाड्रेंट्स एंड कॉलम्स, बाय आस्किंग क्वेश्चंस. ये इतनी बड़ी क्वेश्चंस की लिस्ट है, हम इसको और डिटेल में बाद में पेपर पे देखेंगे या फिर जो हमारा वर्ड डॉक्यूमेंट है उस पर देखेंगे. अब यहाँ पर जब आप ये जब क्वेश्चंस कर रहे हैं, ये आंसर्स कर रहे हैं, तो आपको एक चीज़ जो याद रखनी है, द थिंग विच यू हैव टू रिमेंबर इज यू हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट. यहाँ पर एक ब्रूटल ऑनेस्टी चाहिए कि आप सच लिखो अपने बारे में. को अगर नहीं समझता है तो आप किसी अपने से, किसी कलीग से, किसी क्लोज फ्रेंड से, किसी क्लोज फैमिली मेम्बर से जो आपको करीब से जानता हो, उससे पूछें कि आप के बारे में वो कुछ सवालों के जवाब दें. क्योंकि यहाँ पर हमें सवालों के जवाब देने हैं. हमने आपसे एडवर्टीजमेंट में वादा किया था कि वी विल प्रोवाइड यू विद द लिस्ट ऑफ क्वेश्चन, वी विल बी प्रोवाइडिंग विद द वर्कशीट. इन एडिशन टू दैट वी विल बी प्रोवाइडिंग यू वन सैम्पल एनालिसिस. इसके अलावा हमने तीन और डॉक्यूमेंट्स आपको सपोर्ट के लिए दिए हुए हैं. तो हम पहले उन डॉक्यूमेंट्स को देखते हैं, मैं उसकी लिंक शेयर करती हूँ. इफ़ पॉसिबल आप उन डॉक्यूमेंट्स को अपने उसमें ओपन कीजिए. This is the link for the folder. This is a Google Drive folder. Try to open this. You should find almost five documents. Five नहीं, six documents होने चाहिए, या five. एक worksheet होना चाहिए, एक questions होने चाहिए और sample होने चाहिए. सिर्फ मुझे हाँ या ना बोलिए अगर किसी एक ने भी ओपन कर लिया हो तो.
Were you able to open guys? आपके इस तरीके से डॉक्यूमेंट्स खुलने चाहिए. ओके, पहला डॉक्यूमेंट वर्कशीट खोलेंगे आप. अगर नहीं भी खुलता है, अगर आपके मोबाइल में आपको ये कंफर्टेबल नहीं जा रहा है मीटिंग के साथ, सो जस्ट विल जस्ट सी दिस डॉक्यूमेंट. हम इस डॉक्यूमेंट को देखते हैं कि आपको करना क्या है इस डॉक्यूमेंट में. ये डॉक्यूमेंट आप चाहो तो मुझे भरकर वापस कर सकते हो इफ़ यू वॉन्ट मी टू हेल्प यू विथ एनीथिंग. सो इस डॉक्यूमेंट में आपको सबसे पहले तो एक आपका नाम लिखना है, इफ़ यू विश टू शेयर योर नेम, एल्स आप ब्लैंक भी दे सकते हो अगर आप करना चाहो तो. तो हम ये वर्कशीट के दो कॉपीज बनाएंगे. एक आप पर्सनल, यानी कि आपकी पर्सनैलिटी के बारे में या आपकी लाइफ के बारे में पर्सनल, और एक आप बनाएंगे प्रोफेशनल. यहाँ पर हमने लिखा है कि आपने शॉर्ट कह के लिए किया करियर चॉइस के लिए. आप शॉर्ट एनालिसिस कह के लिए भी कर सकते हैं, इवन इफ़ यू आर हैविंग अ मैरिज प्रपोजल आप उसके लिए भी कर सकते हैं कि उसके स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस, उसमें अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स क्या है, वो सब कर सकते हैं हम. सो यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जांपल्स दिए हैं कि करियर चॉइस के ऊपर कर सकते हैं, करियर चेंज के लिए कर सकते हैं, पर्सनल ग्रोथ, प्रोफेशनल ग्रोथ. तो हम दो देखना चाह रहे हैं कि पर्सनल ग्रोथ, प्रोफेशनल ग्रोथ. तो आप यहाँ पर लिखिए प्रोफेशनल ग्रोथ. तो यहाँ पर आपका पर्सनल ग्रोथ आपने लिख दिया, प्रोफेशनल ग्रोथ लिख दिया आपने. अब उसके बाद हमारे दो कॉलम्स है ये. तो शॉर्ट एनालिसिस में हम खुद की चार तरीके से, चार डायमेंशन से स्टडी करते हैं. दो डायमेंशंस इंटरनल होते हैं, दोज आर माय इंटरनल ट्रेट्स, मेरे वो इंटरनल क्वालिटीज जो मेरी स्ट्रेंथ हो, जो मेरी ताकत हो, द पॉजिटिव थिंग्स इन मी, एंड वीकनेसेस आर द नेगेटिव ट्रेट्स इन मी. तो आपको यहाँ पर उनकी लिस्ट करनी है कि आपकी क्या स्ट्रेंथ्स है, आपको यहाँ लिस्ट करनी है आपकी क्या वीकनेसेस है. ये हो गए इंटरनल फैक्टर्स. चार डायमेंशंस में से दो डायमेंशन हमारे इंटरनल है. अगर हम इनको करते हैं तो हमारे लाइफ के एक 50% प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं, कि अगर हम खाली ये दो कॉलम्स पर ध्यान देते हैं. उसके बाद एक्सटर्नल फैक्टर्स, यानी कि जो बाहर से आपको थ्रेट लग रहे हैं चीज़ें, इंफॉर्मेशन, कोई ऐसी चीज़, कोई कंपटीशन, कोई कलीग, कोई बॉस, किसी का थ्रेट हो आपको, या कोई फैमिली मेम्बर्स या सोसाइटी, वट एवर यू फील यू आर अफ्रेड ऑफ और इस कमिंग इन योर वे ऑफ योर सक्सेस, आपके लाइफ के गोल्स अचीव करने में वो चीज़ की रुकावट बन रही है, तो आप उनको यहाँ एनलिस्ट करोगे. उसके बाद आप अपॉर्चुनिटीज़ में इस तरीके की इन्फॉर्मेशन लिखोगे कि आपके पास ऐसी क्या एक्सटर्नल चीज़ें हैं, जैसे कि आपके पास एक हाई स्पीड इंटरनेट है क्या, आपके पास एक अच्छा मोबाइल है क्या, एक अच्छा लैपटॉप है क्या. ये भी आपके अपॉर्चुनिटीज़ बनते हैं. आपका किसी इन्फ्लुएंशियल पर्सन के साथ रिलेशनशिप है क्या, डू यू नो इम्तियाज जलील, समथिंग लाइक दैट. ये अपॉर्चुनिटीज़ है और इन अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ करके आप करियर में सक्सेस कैसा कर सकते हैं. यहाँ पर सिर्फ आपको लिख के खुश नहीं होना है, आपको इस हिसाब से लिखना है कि आप इसका इस्तेमाल करके, इन अपॉर्चुनिटीज़ का इस्तेमाल करके आगे अपनी ग्रोथ कैसे करोगे. तो अब जब आप ये फॉर्म फिल करोगे, अगर मैं इस वक्त आपको लाइफ बोलती हूँ मेरे साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हम फॉर्म फिल करना, तो थोड़ा सा आप स्ट्रगल करोगे. आप स्ट्रगल पता है क्यों करोगे, क्योंकि आपके पास कुछ चीज़ें, जैसे क्या, आपके पास इस तरीके की इंफॉर्मेशन नहीं है. एक कीवर्ड की लिस्ट नहीं है आपके पास, आपको नहीं पता स्किल सेट्स क्या होते हैं, पर्सनैलिटी की कौन सी क्वालिटीज को क्या कहा जाता है, क्रिटिकल थिंकिंग किसे कहते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी किसे कहते हैं. ये वो लिस्ट है, ये जो लिस्ट मैंने आपको प्रोवाइड की हूँ ये आपके पास आ चुकी है इस वक्त, अभी जो आपको गूगल ड्राइव की लिंक मिली है, यू हैव गॉट दिस लिस्ट. ये लिस्ट जो मैंने आपको प्रोवाइड की हूँ, ये लिस्ट के बेसिस पे आपका सीवी, आपका रिज्यूम जो है वो क्रॉस चेक होता है कि इसमें से आपके पास कौन से स्किल्स हैं. तो मैं आपको पहले
इन स्किल्स के बारे में एक छोटा बहुत छोटा सा बता दूं। कैन यू सी माय पीपीटी? आपको पीपीटी विजिबल है? नहीं है तो मैं शेयर करती हूं फिर से। आई गेस नाउ इट शुड बी विजिबल। यस मैम, यस। ओके ओके ओके। अब तक के जो है, सी आई बिकॉज ऑफ टाइम मैं बहुत फास्ट बात कर रही हूँ। इनफैक्ट मुझे नोटिफिकेशन आना रहा है कि 5 मिनट में मीटिंग ख़त्म होगी, तो हम एक काम करते हैं, 5 मिनट के बाद जब मीटिंग ख़त्म हो जाएगी हम दोबारा लॉग इन करेंगे, तो वी विल गेट 50 मिनट्स मोर। ओके, तो सडनली मीटिंग ख़त्म हो जाने वाली है ये, या फिर वी हैव अनदर ऑप्शन कि मैं मीटिंग एंड करूँ और फिर से दोबारा स्टार्ट करूँ, तो देन वी विल गेट 50 मिनट्स अगेन। वट शुड वी डू क्विक? मैम आप कट करो, उसके बाद जो है तो वापस लॉग इन करेंगे। ओके ओके, एवरीबडी, ऑल ऑफ देम हु आर प्रेजेंट, प्लीज लॉग इन बैक अगेन। आई एम एंडिंग द मीटिंग। दिस इज अनफॉर्चुनेट, आई एम सॉरी, जस्ट बिकॉज इट्स अनपेड वर्जन आई हैव टू डू दिस। ओके, आई एम रियली हैप्पी कि सब आए हुए हैं वापस, तो हम टाइम वेस्ट नहीं करते और फिर हम अपने इस पे आ जाते हैं कि हम जो डिस्कस कर रहे थे। सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट दिस पर्सनल स्किल्स। कंपनीज जो है कैंडिडेट्स जब ढूंढती हैं, व्हेन दे आर लुकिंग आउट फॉर सूटेबल कैंडिडेट्स फॉर द जॉब्स दे पोस्ट, और हर जॉब की कभी कभी रिक्वायरमेंट्स अलग होती है, लेकिन वो ये 5 ब्रॉड कैटेगरीज जो है वो स्किल्स ढूंढते हैं बंदे में। सबसे पहली जो चीज़ है वो है क्रिटिकल थिंकिंग, कि बंदे की सोच कितनी कैसी है, हाउ हाउ द ब्रेन वर्क्स, एनालिटिकल, क्रिएटिव, इनोवेटिव है क्या, डिपेंडेबिलिटी कितनी है, किसी नई सिचुएशन को अडेप्ट कर सकता है क्या, कुछ नया सीख सकता है क्या, कंपिटेंसी उसकी क्या है ऑलरेडी, और उसको ऑलरेडी क्या काम आता है जिससे कि कंपनी उस पर रिलाई कर सकती है, क्योंकि कंपनी अपना बिजनेस, अपना स्टेक का बहुत बड़ा स्टेक रहता है ह्यूमन रिसोर्स पर डालती है, कि एक्चुअली पीपल दे रन द कंपनी, तो दैट्स वाई दे आर वेरी पर्टिकुलर अबाउट इट। देन इंटरपर्सनल स्किल्स, हाउ वेल दे कैन इंटरैक्ट विद द पीपल अराउंड, को वर्कर्स के साथ, बॉस के साथ इनके रिलेशनशिप कैसे हैं, या फिर इनकी जो इंटरपर्सनल स्किल्स कैसी है। सो दिस इज व्हाट दे स्टडी। उसके बाद हाउ मोटिवेटेड दैट पर्सन इज, उसका डेडिकेशन लेवल, एनर्जी लेवल, हार्ड वर्किंग। तो ये जो कीवर्ड्स है, शायद आपको पता ना हो, कॉर्पोरेट्स में एक सॉफ्टवेयर होता है जो आपके रिज्यूम को, यानी इवन बिफोर एनी एचआर पर्सनल कैन सी योर सीवी, एक सॉफ्टवेयर आपके सीवी को स्कैन करता है और आपके सीवी में वो इस तरीके के कुछ स्किल रिलेटेड कीवर्ड्स को सर्च करता है। द रीज़न व्हाई आई हैव प्रोवाइडेड दैट कीवर्ड लिस्ट इज़ कि हम जब अगली बार, नेक्स्ट टाइम जब हम रिज्यूम को डिस्कस करें, जब हम इसको डिस्कस करें सीवीज़ को, कि हम सीवी कैसे बनाएंगे, उस वी विल टॉक नेक्स्ट, हम ऐसा कोई सेमिनार लेने वाले हैं जहाँ पर हम ये वाली बात करेंगे। सो एक काफ़ी बड़ी लिस्ट है वो, तो आप उस लिस्ट में अपने आप को एग्जामिन कीजिए, और आपको जो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए हैं, लेट मी शेयर अगेन। तो ये कीवर्ड की लिस्ट है, आप इन कीवर्ड की लिस्ट को भी गौर कीजिए। उसके साथ साथ आपको जो चीज़ करनी है वो है कुछ सवाल। हम धीरे धीरे जा रहे हैं कि हम जब हम स्ट्रेंथ का कॉलम फिल करेंगे तो हमको यहाँ पर अपने आप से कुछ सवाल करने हैं, और वो सवाल किस तरीके से है, व्हाट प्रोफेशनल क्वालिटीज डू आई हैव, ऐसे मेरे में कौन से क्वालिटीज है। लेट मी ज्वाइन द मेंबर्स। ओके ओके ओके।
सो दीज आर द क्वेश्चंस विच यू विल बी आस्किंग योर सेल्फ, वट डू आई डू वेल, ऐसा मैं क्या करता हूँ, ऐसा मुझे क्या आता है. इट इज़ ईजी फॉर यू टू स्टडी लैंग्वेजेस और मैथ्स और साइंस. सम पीपल आर रियली गुड एट लैंग्वेजेस, सम पीपल आर रियली गुड विथ मैथमेटिक्स, सम पीपल आर वेरी गुड इन क्रिएटिविटी, सम पीपल हैव दैट फ्लेवर इन देयर हार्ट, दे आर गुड विथ कुकिंग. कोई पेंटिंग अच्छी करते हैं, किसी को कार्स की मैकेनिकल नॉलेज अच्छी होती है, टेक्निकल जो स्किल्स होते हैं उनके वो अच्छी होती है. आपको आपके स्किल सेट पता है क्या? यूजुअली वी स्ट्रगल देयर दैट वी डोंट इवन नो आर स्किल सेट. हमको हमारे क्या स्किल सेट्स है, हमारे क्या स्ट्रेंथ्स है, वही नहीं पता होते हैं. तो स्किल सेट्स पर और हमने आपको एक पूरी जो पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी आपके अंदर क्या क्या क्वालिटीज़ रिफ्लेक्ट करनी चाहिए बोथ प्रोफेशनल एंड पर्सनल लेवल पर, उसकी भी हमने आपको एक लिस्ट प्रोवाइड की है. उसका नाम है पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स. सो आपको अब तक के तीन चार डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने बता दिया. एक है आपकी वर्कशीट जो आपको फिल करनी है, लेकिन उस वर्कशीट को फिल करने से पहले आपको अपने आप से सवाल करने हैं. उसके बाद आपको अपने आप को एग्ज़ामिन करना है इन एट्रीब्यूट्स के लिए, आपके पर्सनल जैसे स्ट्रेंथ कॉलम जब आप भर रहे हो तो आप सबसे पहले क्या देखोगे, आपकी पॉजिटिव ताकत क्या है, आपकी पॉजिटिव क्वालिटीज़ कौन सी है. यू आर गुड एट स्पीकिंग, यू आर गुड एट राइटिंग, यू आर गुड एट स्पोर्ट्स. आप अपने बारे में पहले सब कुछ बिना शर्माए लिखना है. सो यू नॉट सपोज टू बी मॉडेस्ट, बोलते हैं ना अपने मुँह मियाँ मिट्ठू नहीं बन, यहाँ पे बनो. बट एट द सेम टाइम डोंट बी शाई, फिल जितना अपने बारे में, यहाँ पर इतनी बड़ी चीज़ें लिखनी है आपको या इतनी बड़ी चीज़ें देखनी है आपको. आपके कम्युनिकेशन स्किल्स देखना है, टीम वर्क देखना है, लीडरशिप की क्वालिटीज़ आपके अंदर है क्या देखना है, आपके अंदर इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट की कैपेबिलिटी है क्या. अगर है तो ये स्ट्रेंथ में जाएगा, नहीं है तो ये वीकनेस में जाएगा, क्योंकि ये चाहिए प्रोफेशनली या पर्सनली दोनों में ग्रो होने के लिए ये चाहिए. और अगर जिसके पास ये 24 घंटे का टाइम मैनेजमेंट नहीं है, कई बार मेरे फ्रेंड मेरे को पूछते हैं कि यार नाज तो बुक्स भी लिखती है और तेरा ये भी काम चालू रहते हैं, रिसर्च भी और फिर जॉब भी चल रही है, आपको कहीं ना कहीं उस चीज़ को मैनेज करना पड़ता है. वही 24 घंटा सबको मिलता है, दे डोंट डू एनीथिंग डिफरेंटली, दे डोंट हैव एनीथिंग डिफरेंट, उनके पास कोई डिफरेंट चीज़ नहीं है, वही 24 घंटा है, दे डू थिंग्स डिफरेंटली. डू यू हैव रेजिस्टेंस टू स्ट्रेस, आप स्ट्रेस संभाल सकते हो या आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन में स्ट्रेसफुल हो जाते हो, मेंटल एबिलिटीज खो बैठते हो. तो जो चीज़ आप है तो वो स्ट्रेंथ में जाएगी, जो नहीं है वो वीकनेस में जाएगी. ये तो अभी सिर्फ हमने स्ट्रेंथ की लिस्ट देखी है. अब जब हम स्ट्रेंथ के बारे में लिख रहे हैं, आपको ऑनेस्टी तो रखनी है पूरे चार कॉलम फिल करते वक्त. एट द सेम टाइम जब हम स्ट्रेंथ फील कर रहे हैं, आपको बिल्कुल मॉडेस्ट रहना है, यानी कि बिल्कुल शर्माना नहीं है. जो जो आपको लगता है आपके अंदर है वो लिखना है, लेकिन आपको ऑब्जेक्टिव रहना है. ऑब्जेक्टिव का मतलब है कि वो चीज़ रियल में रहना आपके अंदर, इट शुड एग्जिस्ट. जैसे इफ़ आई से आई एम अ फीमेल, तो दैट्स एन ऑब्जेक्टिव ट्रुथ अबाउट माई सेल्फ दैट आई एम अ फीमेल. So don't, you may want a body like six packs like Salman, but do you have it? If you have, write down. If you don't, wo imagination hua. So aapki desire or imagination ko nahi likhna hai, jo hai. Lekin phir agar hai, jab aap CV mein koi skills likhte ho, to aapko usko prove karna padta hai by quoting something. Ke I did this because of this, meri leadership skill prove hui. मैंने एक ग्रुप को लीड किया प्रोजेक्ट में और उससे मेरी लीडरशिप स्किल, और वो प्रोजेक्ट सक्सेसफुल रहा या वो प्रोजेक्ट को बेस्ट प्रोजेक्ट अवार्ड मिला, सो इससे आपकी लीडरशिप स्किल प्रूव हुई. आई एम गुड एट राइटिंग, तो मैंने यहाँ पर देखिए ब्लॉग लिखा हुआ है, या फिर मैंने यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है. आई एम गुड एट वीडियो मिक्सिंग, देखो मैंने यूट्यूब पे, मतलब वॉट एवर यू राइट इन योर CV, आपको उसको जस्टिफाई भी करना होता है. उसे एक ऑब्जेक्टिव ट्रुथ कहते हैं. तो जब आप खुद के बारे में इस तरीके से एक सेल्फ असेसमेंट करोगे, ये हुई स्ट्रेंथ के बारे में. तो स्ट्रेंथ में हम अपने पॉजिटिव क्वालिटीज़ जो होते हैं उस पर लिखते हैं. इसमें कई बार हम ये भी चीज़ें लिख सकते हैं कि आपको ऐसा कोई नॉलेज है जो दूसरों को नहीं है. जैसे बहुत सारे लोगों को नहीं है, लेकिन मुझे हैंड राइटिंग एनालिसिस आता है,
ये भी मेरी स्किल्स में है, मुझे दोस्त बनाने के लिए काम आता है कि अगर किसी की हैंड राइटिंग देख लो, सिग्नेचर देख लो और उस पर दो कमेंट कर दो, दोस्त बन जाते हैं, ये लोग जानना चाहते हैं आपके बारे में, ये मेरी स्किल्स में से एक है। तो ऐसा कोई नॉलेज है जो दूसरों के पास नहीं है और आपके पास है। तो जब हम स्ट्रेंथ के बारे में लिखते हैं तो हमें वो चीज़ों के ऊपर ध्यान देना है जो आप में अच्छा है दूसरों से। दूसरों के पास भी वो चीज़ है लेकिन आपके पास वो चीज़ स्ट्रॉन्ग क्वालिटी, आपकी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट क्वालिटी है। तो इट कैन बी नॉलेज, कोई ख़ास स्किल के आप ग्रेजुएशन करते करते आपने जो है तो वेब डेवलपमेंट सीखा, ये आपकी एक नई स्किल होगी बाकी की पूरी क्लास से हटके। अब नाउ यू बिकम डिफरेंट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द क्लास। आपको एनिमेशन डिज़ाइन आता है, नाउ यू बिकम डिफरेंट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द क्लास। डू यू हैव एनी एक्सपीरियंस, आपने पार्ट टाइम कोई जॉब किया है क्या? तो ये चीज़ें आपको डिफरेंशिएट करती है CV में या अपने पर्सनल लाइफ में दूसरों के साथ, और एक एक दर्जा आपको ऊंचा उभारती है, उठाती है। आर यू हैविंग enthusiasm एंड पैशन फॉर द फील्ड? आप जिस फील्ड में काम कर रहे हो, अगर नहीं है आपके पास enthusiasm और पैशन तो ये वीकनेस में जाएगा, या तो आप फील्ड चेंज कर दो या फिर enthusiastic हो जाओ। तो ये चीज़ जब हम कर लेंगे, आपको ये चीज़ करते वक्त अपने कब बहुत करीबी दोस्त के पास बैठना पड़ेगा, अपने कोई बहुत क्लोज फैमिली मेम्बर के पास बैठना पड़ेगा और अपने आप के साथ वक्त बिताना पड़ेगा। इफ़ यू वॉन्ट टू चेंज योर लाइफ यू हैव टू दिस इज़ द फर्स्ट स्टेप, कि हमको वो चार कॉलम्स बहुत रियलिस्टिकली भरने हैं। तो ये स्ट्रेंथ्स हुआ, ये वीकनेसेस की हमने लिस्ट दी है। ऐसे कौन से नेगेटिव क्वालिटीज़ है? शाइनेस है, लो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, कम्युनिकेशन आपका लैक करता है, मोटिवेशन लैक करते हो आप, पुअर वर्क हैबिट्स है, पंचुअलिटी नहीं है आप में, या फिर आप में मैनेजमेंट स्किल्स नहीं है। ये यहाँ पर हमने एक लिस्ट दी है, ये सारी ही चीज़ें, शॉर्ट टेम्पर्ड, ये सारी ही चीज़ें जो है, दोनों ही कॉलम, दोनों प्रोफेशनल के लिए भी आती हैं और पर्सनल के लिए भी आती है। ये शॉर्ट टेम्पर्डनेस मुझे पर्सनल लाइफ में भी प्रॉब्लम देगा और प्रोफेशनल लाइफ में भी प्रॉब्लम देगा। नाउ वी गो टू द अपॉर्चुनिटी सेक्शन। यहाँ पे जो स्किल्स निकल के आती हैं, जैसे इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट, ये आपके CV में भी जाता है। और आपको CV में जब ये चीज़ डालनी है तो जब इंटरव्यू के लिए आप बैठते हैं आपको इसको प्रूफ करते आना चाहिए। और अगर आप ये कर रहे हो, आप इंटरव्यू क्रैक कर रहे हो। इंटरव्यू क्रैक जो लोग नहीं कर पाते वो CV इंटरनेट से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, एंड व्हेन दे फेस द इंटरव्यू दे डोंट नो हाउ टू डिफेंड इट। सो CV अपने हाथ से बनाओ, यू मेक योर ओन CV, बी श्योर ऑफ वॉट यू आर राइटिंग, बी श्योर दैट यू कैन प्रूव इट, एंड यू आर थ्रू। सामने वाले को भी तो एक कॉन्फिडेंट बंदा चाहिए। थ्रेट्स, ऐसी कोई नई टेक्नोलॉजी जिसको सीखने से आपको डर लगता है लेकिन उसको नहीं सीखने से आपको नुकसान हो रहा है। जैसे एक सिंपल सी चीज़ है, कम्युनिकेशन स्किल नहीं सीखने से आप अपनी पूरी लाइफ में, दोनों पर्सनल और प्रोफेशनल में, यू कोलैप्स, आप हार जाते हो, आप कहीं ना कहीं वो चीज़ लैक करते हो, उससे आपकी लाइफ बहुत इफेक्ट होती है। लेकिन यहाँ पर आपको वो चीज़ें लिखनी हैं, जैसे कि इस वक्त पेंडेमिक की वजह से जॉब मार्केट पे जो असर पड़ा है, तो अब जॉब्स अवेलेबल है क्या? आप जिस इंडस्ट्री के लिए तैयार हो रहे थे, क्या वो इंडस्ट्री अब आपको लेने के लिए रेडी है? आपने जो स्किल सेट अब तक के सीखा है, क्या वो आपको काम आएगा? क्योंकि इस वक्त मार्केट का ट्रेंड फ्रीलांसिंग चल रहा है, घर से बैठ के काम करने वाला काम चल रहा है, आपको आता क्या? तो ये जो मार्केट में नए ट्रेंड्स आ रहे हैं, क्या से आप डरे हुए हो? आप वेब डेवलपमेंट करते थे लेकिन पुराना स्टाइल का करते थे, HTML और CSS, लेकिन आज का रिक्वायरमेंट PHP है, आज की रिक्वायरमेंट JavaScript है। आर यू अफ्रेड ऑफ इट? मतलब अगर आपको इससे डर लगता है, डर कब लगेगा? जब आपको इसको सीखने में कोई दिक्कत है, या फिर आप एक ऐसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो और सडनली इंडस्ट्री ने कह दिया कि नो, हम जावास्क्रिप्ट वगैरह कुछ नहीं कर रहे, वी आर शिफ्टिंग टू मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग थोड़ी डिफिकल्ट चीज़ है, हमको डेटा साइंस में जाना है, हम मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीख रहे हैं। मशीन लर्निंग के लिए मैथमेटिक्स ज़रूरी है। अब आप, ये आपके लिए थ्रेट है, ये थ्रेट्स है।
आपको ऐसे अपने प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के थ्रेट्स आइडेंटिफाई करने हैं, पैसे की कमी भी तो थ्रेट हो सकता है ना, किसी एक पर्सन का भी तो थ्रेट हो सकता है ना, कि कोई एक इंसान है उसका भी तो थ्रेट हो सकता है, बॉस का थ्रेट हो सकता है। तो इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हमने कि भाई ये तो हमने एक आपको कैरेक्टरिस्टिक्स जो है उसकी लिस्ट दी, उसके साथ ही सवालों की लिस्ट दी। दीज आर द क्वेश्चंस विच यू विल रिफ्लेक्ट, व्हाट डू आई डू नॉट डू वेल, ऐसे कौन से काम है जिसको हम यूजुअली अवॉइड करते हैं, व्हाट वी अवॉइड, वी डोंट वांट टू डू, वी रन अवे, ये हमारी वीकनेसेस में आएगा। ये सवाल है आपको, ये सवाल अपने आप से करने हैं और अपने आप से इसका जवाब मांगना, और अगर जब अपने आप से जवाब ना मिले तब किसी दोस्त से पूछना, तब किसी क्लोज फैमिली मेम्बर से पूछिए, क्योंकि कुछ आपकी ऐसी कमजोरियां हैं जो सिर्फ फैमिली मेम्बर्स जानते हैं, जैसे कि आप लेट सोते हो और बहुत लेट उठते हो, तो ये चीज़ सिर्फ फैमिली मेम्बर्स जानते हैं, फ्रेंड्स शायद, आप फ्रेंड्स भी अगर वो सब करते होंगे तो मे बी दे विल नॉट टेल इट दैट यू आर नॉट डूइंग टाइम मैनेजमेंट प्रॉपरली। सो यू नीड टू टॉक टू अ क्लोज फैमिली मेम्बर जिसको कि आप रिलाई करो, जिसको आप ट्रस्ट करो और जो आपके साथ सच बोले, और ऑफेंड मत हो अगर कोई आपके क्रिटिसिज्म कोई कोई आपका क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, क्योंकि ये आप खुद के डेवलपमेंट के लिए कर रहे हो, और अब आपने अपनी ग्रोथ की, डेवलपमेंट की, सेल्फ डेवलपमेंट की जिम्मेदारी खुद पे ले ली है। सो ये आपने सवाल करने हैं हर चीज़ के बारे में। अब अगर ये आप थ्रेट देखो, जैसे अभी हम थ्रेट को डिस्कस कर रहे थे, एम आई मार्केटेबल, कई बार ऐसा होता है कि लोगों के पास ऐसे स्किल्स होते हैं वो गलत जगह मार्केट करते हैं। जैसे अगर एक फुग्गा वाला कब्रिस्तान के बाहर फुग्गा बेचेगा तो वो नहीं बिकेगा, बिकॉज यू हैव चूजन अ रॉन्ग प्लेस टू सेल द बलून्स, नोबडी वुड प्रिफर अ बलून नियर द ग्रेवयार्ड। सो दिस इज़ द प्रॉब्लम, कि आर यू मार्केटिंग इन योर सेल्फ इन द रॉन्ग मार्केट, मार्केट चेंज कर दो, फील्ड चेंज कर दो। तो ये चीज़, ये जब सवाल आप अपने आप से करोगे और रिफ्लेक्ट करोगे, तो आप अपने लिए, इनफैक्ट आप ये भी पूछो अपने आप से कि आपने जो इस वक्त की डिग्री ली वो कितने काम की है, वहीं से शुरुआत कीजिए कि जो डिग्री आपने ली है वो क्या काम की है, और अब आप कहाँ जाना चाहते हो अपने करियर में। सबसे पहला सवाल तो ये होना चाहिए आपको कि इन नेक्स्ट 5 ईयर्स वेयर डू आई वॉन्ट टू सी माई सेल्फ, ये दिस वॉज शुड बी द फर्स्ट क्वेश्चन। सो इन क्वेश्चन को देखते हुए You will fill that. अब आप वहाँ पर या तो सिर्फ स्किल का नाम लिखो, ये हमने एक आपको सैंपल प्रोवाइड किया हुआ है, या तो आप स्किल का नाम लिखो या फिर आप यहाँ पर पूरा जो है तो सेंटेंस भी लिख सकते हैं कि आई एम वेरी क्रिएटिव, आई ऑफर इम्प्रेस क्लाइंट्स विथ, ये पूरा एक सैंपल दिया हमने एक एडवर्टाइजिंग मैनेजर के, कि एक somebody worked as कैरोल है, एक पर्सन को इमेजिन किया हमने और वो एडवर्ट, तो अपनी फील्ड के हिसाब से उन्होंने क्या लिखा, आप अपने हिसाब से, ये सिर्फ एक सैम्पल है, सिर्फ एक सैम्पल, सिर्फ एक बार इसको देख लो, इसका आपको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होगा। आपको सबसे ज़्यादा जिनका यूज़ करना है इस लिस्ट का, कीवर्ड लिस्ट का करना है, कि प्रॉब्लम सॉल्विंग आपके अंदर कितनी है, डिसीजन मेकिंग कैसी है आपकी, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट कैसा है आपका, हाउ डिप्लोमेटिक यू आर, हाउ हम्बल यू आर, हाउ influential you are, how insightful you are, how intuitive you are, how good you are a listener. If you are a good listener, ye communication skill ki pehli skill hai, sabse pehli skill of communication skill to be is to be a good listener. To ye itni jo badi list hai na, humne jo aapko provide ki hai keyword ki list, aap ek ek shabd ko bol kar dekho, in shabd ke meaning dekho aur dekho ki in mein se kaun si cheez hai jo aapki अंदर आपको महसूस होती है कि हाँ मुझ में ये है, और अगर आप उसको एविडेंस के साथ बता सकते हो एक रिक्रूटर को, तो आपकी जॉब पक्की है। अगर आप एविडेंस के साथ रिक्रूटर को नहीं बता सकते लेकिन वो आपकी स्किल है, उसको ग्रो करके देखो कि आप उसको कहाँ यूज़ कर सकते, वेयर यू कैन यूज़ योर एनालिटिकल स्किल्स, वेयर यू कैन यूज़ योर मैनेजमेंट स्किल्स, वेयर यू कैन यूज़ योर लीडरशिप स्किल्स, मार्केट में जो आपने सीखा है, इस वक्त मार्केट की नीड क्या है, आप जिस मार्केट में खड़े हो, आप अगर आईटी के मार्केट में खड़े हो तो व्हाट्स योर स्किल सेट, इफ़ एनी आईटी इंडस्ट्री शुड हायर यू, व्हाट्स योर स्किल सेट, जॉब डिस्क्रिप्शन में उन्होंने क्या मांगा, आपके पास क्या है। तो जब हम ये नहीं कर पाते हैं इसलिए हम इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाते, एंड देन वी आर सैड, वी आर अनएम्प्लॉयड। तो आपको अब जो करना है,
आई वॉन्टेड टू डू इट लाइव, कि हम लाइव किसी एक सब्जेक्ट का, यानी हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनमें से किसी एक का एग्जाम्पल लेकर करें, लेकिन ये बहुत पर्सनल होती है चीज़, तो शायद कोई भी लाइव के लिए एग्री नहीं करेगा, इसलिए हमने एक डमी सा सैम्पल दे दिया आपको. सो मुझे पर्सनली जो फील होता है वो ये है कि आप पहले इन स्किल्स की लिस्ट को गो थ्रू करें, ये जो कीवर्ड की लिस्ट है इसको गो थ्रू करें, उसके बाद आप अपने आप को ये सवाल करें, अभी लिखे कुछ ना, सवाल करें बस. उसके बाद इन क्वालिटीज़ को भी एक बार देखें. जब 2 से 3 बार इन डॉक्यूमेंट्स को आप देख लोगे, सवाल कर लोगे, उसके बाद अपने आप से सवाल करके एक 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 एट्रीब्यूट्स स्ट्रेंथ की, पहले स्ट्रेंथ वाला कॉलम फिल करें. अच्छा, जो स्ट्रेंथ नहीं है आपके अंदर, समझ लो कम्युनिकेशन स्किल नहीं है, ये नहीं है ये. तो अगर आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल नहीं है तो वो वीकनेस में आ जाती है ऑटोमेटिकली. प्रेजेंटेशन स्किल नहीं है, वो वीकनेस में आ जाएगी. तो इस तरीके से आपको पहले ये 4 जो चारों कॉलम्स हैं उनको फिल करने हैं. यू हैव टू फिल दिस 4 कॉलम्स. कुछ इंटरनल फैक्टर्स है, कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स. इज इट क्लियर? यहाँ तक के सबको समझ गया? यस मैम, यस मैम. ओके. ओके. तो अब जब हम ये फिल कर लेंगे, अब आप ये मेरे थ्रू एनालिसिस करवाते हैं या आप खुद करते हैं वो आपके ऊपर है, लेकिन जब हम ये फिल कर लेंगे, यानी व्हेन यू विल बी रेडी, कि आपके ये चारों कॉलम फिल हो गए हैं, तो इसके बाद करना क्या है इसका, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि भाई हाँ भाई अब ये तो कर लिया है, इसके बाद करना क्या है. तो इस टेक्निक को कहते हैं टूस, यानी कि आप 2 कैटेगरीज को मिक्स करोगे. आप वीकनेसेस को देखोगे और आप वीकनेसेस के साथ, यानी कि पहले तो आप अपने इंटरनल चीज़ों को टिक करोगे, क्योंकि एक्सटर्नल चीज़ों को टिक करना बहुत जल्दी आसान हमारे हाथ में नहीं होता है. हम पहले इंटरनल चीज़ों को टिक करने की कोशिश करेंगे. अगर प्रेजेंटेशन स्किल आपके अंदर नहीं थी, वो वीकनेस थी, तो सीख लो ना. सो 1 प्रेजेंटेशन स्किल शिफ्टेड टू स्ट्रेंथ, राइट. कम्युनिकेशन स्किल, कॉन्फिडेंस, हैंडलिंग पीपल नहीं थी, सीख लो. अब फाइनेंशियल इकोनॉमिक कंडीशन मेरी पुअर है, उसको एनालाइज करो, क्योंकि अब तक के 3-4 एग्जांपल्स जो हमने देखे वो तो इजीली हो जाएंगे. फाइनेंस क्या है, देखो आप छोटा सा कोई ट्यूशन ले सकते हो, आप छोटी कोई चीज़ कर सकते हो कि जिससे आप थोड़ा थोड़ा अपने फाइनेंस को इकट्ठा करो. फाइनेंस इकट्ठा करके मोबाइल नहीं लेना है, हमने उसको किसी न किसी नई स्किल को सीखने में लगाना है. कि अब आपके पास अगर थोड़ा पैसा जमा हो गया तो कैन यू टेक अ कोर्स, पेड कोर्स, जहाँ पर कि आपको अच्छा सर्टिफिकेशन भी मिले और नॉलेज भी मिले, जो कि अब आपकी स्ट्रेंथ में आ जाए. तो यू हैव टू डू दिस, इसको टूल्स कहते हैं. तो वीकनेसेस के साथ हम 3 चीज़ें कर सकते हैं. एक तो वीकनेसेस पे काम करो और उनको स्ट्रेंथ बना लो, उनको इम्प्रूव कर लो. जैसे दूसरी टाइप ऑफ वीकनेस है, शॉर्ट टेम्पर्ड हो, या शॉर्ट टेम्पर्ड, आपको गुस्सा जल्दी आता है, इम्पेशेंट हो, उनको मिनिमाइज कर लो. तो कन्वर्ट वीकनेसेस टू स्ट्रेंथ, मिनिमाइज द वीकनेसेस. दिस इज द थर्ड थिंग, यू सेकेंड थिंग यू कैन डू इज मिनिमाइज. थर्ड इज सी इफ यू कैन हैव अ क्रिएटिव वे ऑफ using it as a strength. 3 things you can do with your weakness, कि आप weakness पे काम करके अपने strength बढ़ा सकते हो. And this any individual can do. Skills को सीख सकते हैं, communication skills है, writing skills है, या speaking skills है, या presentation skills है, ये सीख सकते हैं. इंसान efforts डालता है तो इसको सीख सकता है. तो ऐसे कौन सी आपकी weaknesses है जो कि आपके success में रुकावट बन रही है, और उसको सीख लेने से आपका भला होगा. आपको ये आपने खुद स्टडी करना. अगर आपको नहीं जमता है तो कम टू मी, आई डू इट फॉर यू. एटलीस्ट आप यहाँ राइट डाउन करो. आई वुड वॉन्ट कि आप
खुद से करो, तो खुद से करने में जो एक कॉन्फिडेंस रहेगा, वो कॉन्फिडेंस नोबडी एल्स कैन टेक अवे फ्रॉम यू फॉर द लाइफ. अब जब आपने इंटरनल्स के साथ ये कर लिया, उसके बाद आप अपॉर्चुनिटीज़ को देखो कि किस अपॉर्चुनिटी को यूज़ करके आप स्ट्रेंथ बना सकते, किस अपॉर्चुनिटी को यूज़ करके आप अपनी वीकनेस दूर कर सकते. जैसे अगर कोई आपके क्लोज रिलेशन है, बहन भाई हुएवर इट इज़, एंड वो फाइनेंशियली वेल ऑफ है, आप उनसे थोड़ा सा अमाउंट लेके कोई आपकी स्किल्स है जिसको आप सीख सकते, दिस इज़ वॉट यू हैव टू डू, कि हाउ यू कैन लेवरेज, आप अपनी अपॉर्चुनिटी पर कैसे ग्रो कर सकते, उसे लेवरेज करना कहते हैं. तो दिस इज़ वॉट यू हैव टू डू, कि आपको पहले लिखना है और उसके बाद हर अपॉर्चुनिटी और हर थ्रेट या हर स्ट्रेंथ या हर वीकनेस के आगे कुछ कमेंट करना है कि इसके साथ आप क्या कर रहे हो. लास्ट थिंग जो होती है वो मैं आपको प्रेजेंटेशन में बताती हूँ, विच इज़ वेरी इम्पोर्टेंट. सो वेन यू हैव डन, आपने जब ये सब कुछ कर लिया, आपने अपने स्ट्रेंथ्स को एनालाइज कर लिया, आपने अपने वीकनेसेस को एनालाइज कर लिया, अपने वीकनेसेस, अपने अपॉर्चुनिटीज, अपने थ्रेट्स को एनालाइज कर लिया, अब आपको एक एक्शनेबल प्लान की ज़रूरत है. सी द शॉर्ट एनालिसिस इज यूजलेस, इट इज़ इनइफेक्टिव इफ़ यू डोंट हैव एन एक्शनेबल प्लान. कंपनीज करती हैं, वो जैसे ही शॉर्ट एनालिसिस करती है और उससे जो भी उनको इनसाइट्स मिले, जो भी उन्होंने उसमें से कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन अनकवर की, दे यूटिलाइज इट, दे बिल्ड ऑन इट, सो दे कॉल इट एज एन एक्शन प्लान. आपको भी अपना एक ऐसा एक्शन प्लान लगेगा. आपको सबसे पहले तो एक चीज़ जो करनी है वो ये है, यू शुड एग्जैक्टली नो वेर यू आर गोइंग, कहाँ जाना चाह रहे हैं आप आज से 2 साल बाद, 5 साल बाद खुद को कहाँ देखना चाहते हैं, आपके पास इस चीज़ की क्लैरिटी चाहिए. देन यू नीड टू हैव स्पेसिफिक गोल्स. तो जो हमने पहले इधर की स्लाइड में देखा था, आई विल चेंज, आई विल स्टार्ट अ बिजनेस, तो दिस इज लूज स्टेटमेंट्स और इस पे चेंज नहीं होती लाइफ. लाइफ को चेंज करने के लिए हमें किस तरीके से बात करनी है, हमें बात इस तरीके से करनी है, स्पेसिफिकनेस के साथ, एक टाइम फ्रेम के साथ. अगर खाली आप कह रहे हैं आई विल लूज वेट, इट डजेंट मीन एनी थिंग अनलेस एंड अनटिल यू अटैच अ टाइम फ्रेम टू इट. क्या करना है, कब तक करना है, और उसके साथ साथ कैसे करना है, आपको ये भी चाहिए. आपको 3 चीज़ें एक्शनेबल प्लान में, आपके पास क्या क्लैरिटी चाहिए, क्या करना है, कब तक करना है, और कैसे करना है. जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं बता रही हूँ, वेट लॉस, इफ़ यू वॉन्ट टू डू वेट लॉस, आपने 1 साल में 1/2 kg वेट लॉस किया, इज इट ओके, विल यू बी हैप्पी विथ इट, लॉस किया ना, विल यू बी हैप्पी, राइट गाइस, बताइए आप खुश रहोगे इससे? नो. एक साल में 1/2 kg आप दिवाली में और ईद में 1 हफ्ते के अंदर उसे कवर कर ले सकते, सो इट्स नॉट अ बिग डील. आपको क्या लिखना है यहाँ पर, बहुत स्पेसिफिकली लिखना है कि आई विल लूज 5 kgs वेट इन नेक्स्ट 3 मंथ्स एंड देन स्टे दिस वे. मतलब कि वो जो 5 है, अब वो 5 दोबारा वापस भी नहीं आना है. यानी आपका गोल इतना स्पेसिफिक चाहिए, सिर्फ आई वॉन्ट टू नहीं, आई वॉन्ट टू के साथ एक टाइम फ्रेम, स्पेसिफिकनेस रहना. तो आप स्पेसिफिकनेस लाओगे एंड देन यू हैव टू हैव अ प्लान कि फिर देन कैसे करेंगे. तो क्या चाहिए आपको, एक डाइट प्लान लगेगा, एक एक्सरसाइज प्लान लगेगा, एक ट्रेनिंग का शेड्यूल लगेगा, कुछ डाइटरी सप्लीमेंट्स लगेंगे. अगर आपने डाइटिंग की है, खाना कम कर दिया है, तो उसको सप्लीमेंट करने के लिए कुछ प्रोटीन शेक्स लोगे क्या आप. ये चीज़ों की जब तक आप प्लानिंग नहीं करोगे, आपका ये जो गोल था आई विल लूज 5 kg अचीव नहीं होगा. सो अब नाउ यू हैव द क्लैरिटी कि आपको क्या करना है, एक एक्शनेबल प्लान भी बनाना है. तो जैसे ही आप शॉर्ट एनालिसिस कर लोगे, आपको अपनी खुद की स्ट्रेंथ और वीकनेस समझ में आएगी, आपके आपके
कौन से जॉब एरिया में जाना है और कहाँ पर आपको अपने एक्सेल करना है वो समझ में आएगा. एंड देन यू हैव टू डू दिस, नोबडी विल्स डू दिस फॉर दिस. आपके लिए ये कोई भी नहीं करेगा, आपको खुद करना है. जब आप ये चीज़ खुद कर लोगे, इफ़ यू विल बी डूइंग दिस टू योर सेल्फ, आपका जो कॉन्फिडेंस रहेगा ना, बाकी सबसे अलग रहेगा. आप जब इंटरव्यू में फेस करोगे ना, वो कॉन्फिडेंस ही अलग रहेगा. आप अभी इंटरव्यू के लिए क्यों डरते हो बताए? आपने CV कहीं से कॉपी पेस्ट करके बनाया होता है, उसमें जो टर्म्स डाले होते हैं बस कॉपी पेस्ट करके डाले होते हैं, ये एनालिसिस करके हम नहीं डालते. तो ये हमारी पहली स्टेप थी कि जहाँ पर हम खुद को आइडेंटिफाई करूँ. वी वॉन्ट टू आइडेंटिफाई आर ओन सेल्फ, एसेस आर ओन सेल्फ, कि इस वक्त मेरी लाइफ और करियर कहाँ खड़ा हुआ है. उसके बाद हमको ये असेसमेंट करना है कि हमको कहाँ ले जाना है उसको. जब आप इस तरीके से काम करते हो ना, तो इवन ऊपर वाला भी साथ देता है. एल्स धक्के लक्के कैसे तो गुजर ही जाती है ज़िंदगी, लेकिन सारी ज़िंदगी सिर्फ कंप्लेंट्स में गुजरती है. आप कभी गवर्नमेंट के लिए कंप्लेन करते हो, कभी सोसाइटी की करते हो, कभी फैमिली की करते हो, कभी अपने स्पाउसेस की करते हो. सो सबसे पहली चीज़ जो मैंने कहा, स्टॉप कंप्लेनिंग, टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर ओन एक्शंस. अपने खुद के सक्सेस की आप खुद जिम्मेदारी लोगे. आई वॉन्ट टू बी सक्सेसफुल एंड आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर माई सक्सेस, नोबडी एल्स. अब वो आप खुद को सक्सेस कैसे बनाते हो, उसका एक्शन प्लान आपको रोज़ बनाना है. ये आपके दिमाग में रोज़ प्ले होना है. आपको फिर सक्सेस से कोई नहीं रोक सकता, और कोई लिमिट भी नहीं है सक्सेस की. ऐसा नहीं है ये लेवल या वो लेवल, स्काई इज़ द लिमिट. जब आप ये वाले रूटीन में आपका दिमाग फिट हो जाएगा, वो एक लेवल पे कभी सेटिस्फाइड नहीं रहेगा. एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, आप खुद ट्रैवल कर लोगे. बट योर ब्रेन नीड्स ट्रैवलिंग, योर ब्रेन नीड्स ट्रेनिंग. और अनफॉर्चुनेटली इस तरीके की ट्रेनिंग हमारी कॉलेज एजुकेशन नहीं दे पाती है. वो आपको सिर्फ और सिर्फ एक सिलेबस पढ़ाती है, जो मुझे फ्रस्ट्रेशन हो रहा. 20 साल से चीज़ें पढ़ा रही हूँ, बोर हो गई होगी. आई वॉन्ट टू टीच समथिंग विच इज़ बेनिफिशियल. आज आपने जो कुछ भी सीखा, इसमें से आपको एक सेंटेंस भी यूज़फुल रहा क्या, मुझे बताइए. प्लीज़ बी ऑनेस्ट, बी वेरी ऑनेस्ट, ब्रूटली ऑनेस्ट रहिए. हेलो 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 हेलो. यस मैम, यस मैम, इट्स वेरी यूजफुल फॉर अस. सो फ्यूचर के लिए जो चीज़ें, क्योंकि मैम जो है तो अपना हमारा जो सिलेबस रहता, लास्ट टाइम मैंने हमारे सीनियर्स ने भी हमको यही बोले थे कि जो है तो जो सिलेबस है बोले तुम्हारा और हमारा, बोले 30 ईयर्स बिफोर का है बोले वो, और उसमें भी जो है तो जो हमारे टीचर्स है वो भी वही पढ़ कर आए जो हमको पढ़ा रहे हो. Yeah, I understand, but since they are my colleagues, I don't want to make any comments. So please, let's not discuss all those things here. We have some other dignitaries also present here. We have people from different colleges and different areas. So better we don't discuss. हम ये चीज़ यहाँ नहीं करते, बाद में कभी अकेले कर लेंगे. But that's fact. आप जो कह रहे हो वो true है. मुझे भी उस चीज़ का अंदाज़ा है, और मैं उसी के लिए frustrated हूँ. अगर मुझे इतनी बड़ी चीज़, यानी अगर एक डोमेन बनाना है, उसको वेबसाइट को खड़ा करना है, इतनी मेहनत करनी है, वाई एम आई डूइंग? बिकॉज आई एम फ्रस्ट्रेटेड. मैं वो बोर होगी उस सिलेबस से. बट आई कॉन्ट चेंज द यूनिवर्सिटी, आई कॉन्ट चेंज द होल एजुकेशन सिस्टम. सो आई, ये मैंने जिम्मेदारी ली इंस्टेड ऑफ कंप्लेनिंग. डिड यू सी, आप मेरे को देख रहे हो कि मैं बैठ रही हूँ ना आपके लिए, रात में बैठ रही हूँ, वेबसाइट बना रही हूँ. ये किसके लिए? आपके लिए. क्योंकि भाई मैं चाहती थी कि मेरे अंदर जो इन्फॉर्मेशन है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी. अभी इसमें सबसे बड़ी चीज़, अगर आपको प्रेजेंटेशन अभी दिख रहा होगा, तो ये फ्रीलांसिंग जो है, ये मैंने किया है, मैंने इसमें काफ़ी पैसा कमाया है. तो मैं ये चीज़ सिखाना चाहती हूँ, लेकिन इसके लिए जो एक माइंडसेट लगता है, मैं वो बनाने की कोशिश कर रही हूँ आप लोगों का, कि आप इंडिपेंडेंट हो ना, वाई टू कंप्लेन? हम किसी को कंप्लेन ही नहीं करते, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, गवर्नमेंट हो, वर्ल्ड हो. लेट्स टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. मैंने ली कि मैं मरने से पहले, बिफोर आई डाई, आई वॉन्ट टू गिव अवे वट एवर नॉलेज आई हैव. तो अपना पूरा का पूरा नॉलेज ये वेबसाइट पे डाल दूँ तो मैं सुकून से पड़े रहूँगी खबर में. क्योंकि हमको सिर्फ वहीं पर सुकून मिलता, बाकी और कहीं नहीं. ये दुनिया हमको काम करने के लिए दी अल्लाह ने. तो फ्रीलांसिंग पे मेरे को एक 2-3 घंटे का बड़ा वेबिनार लेना है. तो ये एक्सपेरिमेंट कर रहे थे हम कि कैसे वर्कआउट करता है ये, हम कितना इंटरैक्टिव इसको कर पाते हैं और ये कितना इफ़ेक्टिव होता है. तो उसके बाद हमको प्रेजेंटेशन स्किल्स पे काम करना है, हमको अपने रिज्यूम पे काम करना है, कि हम हमारा रिज्यूम आज के करंट जो मार्केट की नीड है कॉर्पोरेट की, उसके अगर हमने एक 5 पेज का रिज्यूम बना दिया है, उसके पास टाइम नहीं है पढ़ने को.
उनको किस तरीके से की फीचर्स को हाईलाइट करना है तो वो भी देखना है. फिर आई हैव प्लान्ड अ कोर्स कम्युनिकेशन स्किल पे, लेकिन ये प्रैक्टिकल कोर्स है, थेरी नहीं है. और यहाँ पर अब मुझे कुछ भी थेरी नहीं देनी है आपको, यहाँ पे यूनिवर्सिटी का एग्जाम्पल एग्ज़ाम नहीं देना है. प्रैक्टिकल कोर्स है जो आप अगर एक एक जो भी मैंने उसमें जो लिस्ट है, तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि ये कोर्स मैं करवाऊँ कैसे. ईमेल भेजूँ सबको ताकि वो इम्प्लीमेंट करे, और रोज़ ऐसे एक एक घंटा हमारा मिल पाना मुश्किल है, सब ने एक ही टाइम पर मिल पाना मुश्किल है. तो आई डोंट नो कि या फिर खाली वीडियोस बना के दे दूँ. मुझे सजेशंस दीजिए कि हाउ बेटर आई कैन हेल्प यू. आई वुड बी वेरी हैप्पी टू टेक सजेशंस फ्रॉम यू. एट द सेम टाइम मैं एक बुक भी बना रही हूँ. आई एम वर्किंग ऑन अ बुक. आई विल शो यू द बुक. ये बुक में 11 चैप्टर्स अभी के लिए मैंने प्लान किए हैं, जिसमें से फोर्थ चैप्टर आपने अभी देख लिया, पर्सनल सॉट एनालिसिस. वो भी उसका आपने अभी जो है तो एक 50% पार्ट देखा. बहुत कुछ इसमें इंक्लूडेड रहेगा कि किस तरीके से एक इंसान को वो हेल्प करेगा. तो ये पूरी जो लिस्ट है, तो इस बुक का टाइटल मैं रखना चाह रही थी बिफोर यू अप्लाई, यानी आप कहीं अप्लाई करने से पहले ज़रा ये 11 चैप्टर्स पढ़ लो. या फिर इसको मैं नाम देना चाह रही कि जॉब टूल किट. अगर आप जॉब करना चाहते हो तो ज़रा ये टूल्स आपके देख लो. या फिर डोंट बेग फॉर जॉब, गेट इट. यानी जॉब की भीख मत मांगो, जस्ट गेट इट. अपने आप को इतना कॉम्पिटिटिव बना दो कि जाके छीन लो जॉब. यू शुड शाइन. बाकी के जो 50-60 स्टूडेंट्स आपके साथ कम्पीट करने बैठे हुए, आप उनसे शाइन करना. वो कैसे करोगे आप जब आप अपने आप को इम्प्रूव करोगे. तो ये बुक भी मैं अभी लिख रही हूँ. बट ऑल दिस विल बी बेनिफिशियल ओनली इफ आई हैव सपोर्ट ऑफ यू गाइस. सो क्या आपका सपोर्ट है मेरे साथ? यस मैम, ऑफ कोर्स आई विल सपोर्ट यू. दैट्स ग्रेट, थैंक यू सो मच. सो आपके पास डॉक्यूमेंट्स आ चुके हैं. मुझे अभी ईमानदारी से बताइए कि कौन कौन इसको ऑनेस्टली करने वाला है. इंशाल्लाह मैम, कोशिश करेंगे. इफ़ यू फेल टू डू दिस, तो समझ जाना कि आपका फ्यूचर डार्क है. और अगर आप ये कर लेते हैं, सिर्फ ये जो इनिशियल दो चार कदम रहते हैं ना, वो टफ रहते हैं. कुछ कड़वे सच अपने आप को बोलने पड़ते हैं कि ये आता है, ये नहीं आता है, ये सीखना है. जब ये कड़वे सच बोल देंगे तो आसान हो जाती. वो स्टार्टिंग का मोमेंटम टाइम लेता है थोड़ा. मुझे भी वक्त लगा ये फैसला करने के लिए, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट 4-5 साल से फ्रस्ट्रेटेड हूँ. वही यूनिवर्सिटी का सिलेबस पढ़ाते पढ़ा, तो मुझे वो पढ़ाना है जो बच्चों को बेनिफिट करे. मुझे वो नहीं पढ़ाना है जो कि सिर्फ और सिर्फ यूनिवर्सिटी के लिए मगअप करके आंसर लिखना है, विच इज़ नॉट बेनिफिटिंग इन एनी वे. सो मुझे खुद वक्त लगा. द इनिशियल 1-2 स्टेप्स आर डिफ़िकल्ट, बट वंस यू टेक द एफर्ट, तो अंदर से कन्विक्शन आता है. और जब आप अच्छा काम करते हो तो कहीं ना कहीं अल्लाह भी मदद करता है उसमें. तो इफ़ यू हैव योर श्योर अपने खुद के लिए, तो डू दिस. और इसको एक एक्टिविटी बोलकर भी करना है हमको, क्विक हिल के लिए. ऑल द स्टूडेंट्स हु आर पार्ट ऑफ क्विक हिल, दे नो. एंड द मॉनिटर्स, यू हैव टू गेट इट डन फ्रॉम योर ग्रुप्स. मैंने बहुत फोर्स करके सारे स्टूडेंट्स को यहाँ नहीं बुलाया, क्योंकि अगर मॉनिटर्स भी आ गए तो अपने ग्रुप्स से ये करवा सकते हैं. तो यहाँ पर उनकी लीडरशिप स्किल आ जाएगी कि आप अगर दूसरे को समझा पाते हो कि आपने क्या समझा, तो आप और मेहनत करोगे इस पे से. और जब समझाते हो तो आपको और अच्छे से समझ भी आ जाता है. तो डू इट योर सेल्फ, गेट इट डन फ्रॉम योर ग्रुप. तो आप क्या हो गया कि क्विक हिल की एक एक्टिविटी के लिए रेडी हो गए हो. यू विल गेट बेटर मार्क्स देन द अदर कॉलेजेस. सो वी विल एंड दिस वर्कशॉप विथ जस्ट अ ये कोट, कि अगर आप कुछ नहीं लेके जा रहे होंगे इस वर्कशॉप से, तो एटलीस्ट इस ये सेंटेंस लेके जाओ. इफ़ यू वॉन्ट टू मेक अ लिविंग, आपको सिर्फ थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी चलाने के पुख्ता पैसा कमाना है, तो वर्क हार्ड ऑन योर जॉब. बट इफ यू वॉन्ट टू बिकम रिच, वर्क हार्ड ऑन योर सेल्फ. अगर रिच बनना चाहते हो तो खुद पे मेहनत करो, खुद को इम्प्रूव करो. आखिर ऐसी क्या चीज़ है आफ्टर सक्सेसफुल करियर, जहाँ मेरे पास पेटेंट्स है, किताबें पब्लिश है, रिसर्च पेपर्स है, हाईएस्ट डिग्री है, बट स्टिल आई कीप लर्निंग. अब अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ये पूरे पेंडेमिक में मैंने कितना सीखा है. सो टेक दिस, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि ये आपके पास स्क्रीनशॉट रहे. कि अगर आपको सिर्फ अपनी घर चलाने के पुरता, जैसे राशन आ जाए महीने का और छोटी मोटी ज़रूरतें पूरी हो जाए, तो सिर्फ जॉब के ऊपर मेहनत कर लो अच्छे से.
तो आपकी लाइविंग जिंदगी चल जाएगी, लेकिन इफ़ यू वांट टू हैव बिकम रिच एंड लिव योर लाइफ ऑफ अ ड्रीम, अपनी एक ड्रीम लाइफ जीनी है, तो खुद पे मेहनत करो। और खुद पे मेहनत करने के लिए सबसे पहली चीज़ है स्टॉप कंप्लेनिंग एंड टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये दो चीज़ें, ये स्क्रीन का स्क्रीनशॉट और वो सेंटेंस, स्टॉप कंप्लेनिंग टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। विश यू ऑल द बेस्ट, आई वॉन्ट टू सी यू ऑल वेरी सक्सेसफुल इन योर लाइफ। ऑल दी बेस्ट एंड थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मोर देन 1 1/2 आवर, जबकि मैंने सिर्फ आपसे 30 to 40 मिनट्स मांगे थे। थैंक यू सो मच। आप अगर यहाँ थे तो आपने खुद के ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया यहाँ रहकर, मेरे पे तो किया ही किया, क्योंकि मेरी मेहनत चीज़ हो रही है। एक भी बच्चे की वो एक भी चीज़ समझ में आ गई तो आई एम डन। आपने खुद के ऊपर बहुत बड़ा, इसे एक्शन टेकर कहते हैं। तो दुनिया में लोग स्पेक्टेटर होते हैं, जो स्टेडियम में बैठ के सचिन तेंदुलकर को देख के ताली बजा सकते हैं, और कुछ ही लोग सचिन तेंदुलकर होते हैं। आप डिसाइड करो, आप एक्शन टेकर हो या स्पेक्टेटर हो। तो अगर आप आज यहाँ मौजूद थे तो यू आर एक्शन टेकर। कंग्रेचुलेशंस एंड थैंक यू सो वेरी मच। बेस्ट, जाने से पहले सिर्फ एक फीडबैक दे दो, डिड इट हेल्प यू? यस मैम, यस मैम। एवरीबडी, मुझे सिर्फ शायद अशफाक की आवाज़ आ रही है। यस मैम। दिस वॉज फैजान आई गेस। बशारत खान, मशीन, तेजस्विनी, यस मैम। ओके, चलो, थैंक यू सो मच। मैं मीटिंग को एंड कर रही हूँ। थैंक्स फॉर योर प्रेजेंस एंड फॉर योर टाइम एंड गॉड ब्लेस यू एंड ऑल द बेस्ट फॉर मैम, योर। एक पूछो एक बात थी, पूछो। आपने बोले थे शायद मैं आपको, आपने वैसे तो एक्सप्लेन कर लिया सब, आपने स्टार्ट में एक बात बोले थे कि जी बोले थे एंड में जो है तो शायद वो समझ में आएगा, बोले आपको कि रेजोल्यूशंस जो है तो क्यों क्यों कंप्लीट नहीं हो पाते। वो इसलिए कंप्लीट नहीं होते क्योंकि हम जो है, मोटिवेशन बाहर से आता है। जब मोटिवेशन बाहर से आता है तो वो बहुत जल्दी फीज आउट हो जाता है। द फायर इज़ लॉस्ट इफ़ इट इज़ फ्रॉम आउटसाइड। लेकिन अगर वो मोटिवेशन, आप जब इरादा करते हो कि मुझे चेंज होना है, तो फिर वो मैम मोटिवेशन उसके बन लिए जाता सपोर्ट की भी ज़रूरत लगती है ना मैम, सपोर्ट्स मतलब फैमिली सपोर्ट, फ्रेंड्स सपोर्ट्स एंड एक्सटर्नल सपोर्ट आल्सो। है। जब तक आप सपोर्ट का इंतजार करोगे तो आपकी जिंदगी बीत जाएगी। नहीं मीन्स सपोर्ट मीन्स वैसा नहीं मैम, सपोर्ट वैसा नहीं मतलब नहीं फ्रीडम सपोर्ट, ऑफ डूइंग मैम, फ्रीडम आपको करने के लिए इजाजत रहती है ना वो। जी, यू हैव टू एक्सप्लेन योर सेल्फ। प्रॉब्लम क्या होती है मालूम, जैसे ही फैमिली बोलती है नहीं तुम्हें ये करने की ज़रूरत नहीं, हम हर्ट हो जाते, हम इमोशनली टूट जाते। तो जब हम इमोशनली टूट जाते हैं ना, तो हमारी पूरी इंटरनल जो ताकत है वो अब हमारे इमोशंस को संभालने में चले जाती। रादर देन इमोशनली हर्ट होने के बजाय हम्बली चैन से समझाओ कि ये मुझे करना है, ये मुझे करना है। अब जिसको लव मैरिज करनी होती है वो करते क्या नहीं, क्योंकि वो जुनून रहता। आप ऐसा जुनून अपने करियर के लिए नहीं रख सकते, अपने खुद के लिए। हुजूर को जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने 5 सजेशंस दिए थे हुजूर को खुद से। मोस्ट ऑफ द टाइम, मतलब 100% ऑफ द टाइम वो अल्लाह की वही लेकर आते थे, लेकिन एक टाइम ऐसा था कि जब उन्होंने कहा कि मैंने 1,42,000 नबियों को जो है तो अल्लाह की वही सुनाई है, समझाया है अल्लाह की बात, तो उसमें से जो मैं समझा हूँ उस उनमें से उन्होंने 5 बातें कही थी, जिसमें से एक बात थी कभी भी इंसानों पे डिपेंड मत रहना, डोंट डिपेंड ऑन पीपल। बात करो, लड़ो। आप अगर अपने गर्लफ्रेंड के लिए, देर आर पीपल जो गर्लफ्रेंड के लिए लड़ते हैं, आप अपने करियर के लिए नहीं लड़ सकते। लेकिन लड़ने का तरीका होता है फैमिली से, फैमिली से लड़ने का तरीका हम्बलनेस होती है। आपने कभी ना कभी कोई ऐसी चीज़ की होगी जिससे कि उनका ट्रस्ट ख़त्म हो गया हो। हम मीटिंग के एंड पर आ रहे हैं, तो डू यू स्टिल हैव क्वेश्चन? तो हम पर्सनली बात, मैम हाँ बोलो। नो मैम, आई वुड लाइक टू आस्क वन क्वेश्चन, यस यस कैन आई? यस यस प्लीज।
मैम, सपोज देयर इज अ पर्सन एंड ही डोंट हैव कॉन्फिडेंस, बट ही फेक कॉन्फिडेंस, लाइक द पीपल अराउंड हिम थिंक दैट ही इज वेरी कॉन्फिडेंट. सो वेयर विल द दिस थिंग कम, इन वीकनेस और इन स्ट्रेंथ? बट ही डीप डाउन नो दैट ही डोंट हैव कॉन्फिडेंस, बट ही इज वेरी गुड इन फेकिंग तो ये तो सबसे बड़ी वीकनेस है, क्योंकि ये बहुत बुरी तरह उसको मुंह पे गिराएगी कहीं तो। दिस इज द बिगेस्ट वीकनेस, क्योंकि हमको तो सच बोलना है दुनिया से भी और अपने आप से भी। तो सच सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। ओके. एंड मैम, इफ अ पर्सन हैव पेशेंस बट पीपल अराउंड हिम मे टेक एडवांटेज ऑफ हिज पेशेंस, आई मीन मे ट्रबल हिम. यूजुअली दैट हैपन्स। पीपल विद पेशेंस आर टेस्टेड द मोस्ट, बट दैट्स द क्वालिटी। जितना हम तलवार को घिसोगे उतनी शार्प होती है ना वो। तो आपकी जो क्वालिटी सबसे ज़्यादा टेस्ट हो बट रही है वो शार्प हो रही है। बस द थिंग इज़ कि आपके अंदर जो फ्रस्ट्रेशन बिल्ड हो रहा है उससे आपको उसको रिलीज़ करना है, और उसको रिलीज़ करने का तरीका होता है क्रिएटिविटी। कीप योर सेल्फ बिजी इन टू समथिंग। आप कुछ क्रिएटिव काम में बिजी हो जाओ, फिर आपको फ्रस्ट्रेशन कभी नहीं होगा। बाहर दुनिया में केओस रहेगा, लेकिन आपके मन में थैंक यू शांति। मैम. प्रॉबेबली मीटिंग सडनली ख़त्म हो जाएगी, तो हम एंड कर दें मीटिंग गाइस। यस मैम, यस मैम, यस मैम, ओके, थैंक्स फॉर योर एडवाइस। थैंक यू सो मच गाइस, इट वाज अ नाइस मीटिंग, थैंक यू सो मच. मी टू। ओके मैम, अल्लाह हाफिज़। लव यू, टेक केयर.